Hello everyone and welcome to Wings Ek Udaan. My name is Yashodhara Singh and as I said कि मैं अपने लास्ट लेक्चर में आई टोल्ड यू कि मैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में आई एम गोइंग टू गेट यू MCQs. तो इसीलिए आई हैव गॉट यू 10 MCQs. जितना भी हमने अभी तक पढ़ा है लेक्चर 1, 2 and 3 में उसके ऊपर मैंने 10 इंपॉर्टेंट MCQs आपके लिए लाए हैं. सो आई एम गोइंग टू गिव यू फ्यू सेकेंड्स. आप इसका स्क्रीन शॉट ले, तब तक आई विल बी ऑन द साइड एंड देन विल स्टार्ट. Okay, so now when you're done taking the screenshot, let's get started. So our first question is, who is known as the founder of Kashmir shawl? So who is known as the founder of Kashmir shawl? If you remember, I told you कि इस पे दो question आते हैं. Number one question is कि किसके time पे Kashmir shawl became the major export item. So question number one is that. Number two, I told you कि who is actually known as the founder of Kashmir shawl. So that is, अब इस question में what are they asking? They are asking about the founder. तो who was the founder? It was Zain ul Abidin. So you have to remember कि Zain ul Abidin was the one जिन्होंने Kashmir shawl को found किया था. But then किसके time पे it became the major export item? So it was Aurangzeb. ठीक है. And Aurangzeb is also known as what? Aurangzeb is also known as Zinda Peer. If you remember, I told you he is also known as Zinda Peer. और Zain ul Abidin का हम और किस नाम से जानते हैं? He is also known as Budshah. And what else? Akbar of Kashmir. So इसमें आपके almost चार MCQs आगे. Number one, founder Zain ul Abidin. What he is known as? He is also known as Budshah and Akbar of Kashmir. And of course, Aurangzeb is the one, Zinda Peer, जिसके time पे it became the major export item. Now let's get on to question number two. Who was called as Dileer Jung? Very important. Who was called as Dileer Jung? याद रखना, इसमें भी आपके दो MCQs बन जाते हैं. Number one, who is called as Dileer Jung? The answer is who? The answer is Aamir Khan. So Aamir Khan was also known as Dileer Jung. Who is Aamir Khan? Aamir Khan was the governor. And what did he do? He made अमीरा कदल. ठीक है. सो ही मेड अमीरा कदल अराउंड 1774 से लेके 77 तक. द होल कंस्ट्रक्शन ऑफ अमीरा कदल टुक प्लेस. एंड कदल का मतलब इज ब्रिज. ठीक है. सो अमीरा कदल जिसको आमिर खान ने बनाया था कब? 1774 से लेके हाउ मच 77 तक इसका कंस्ट्रक्शन चला है. एंड ही इज नोन एज दिलेर जंग. वन. नंबर टू क्वेश्चन विच दे कैन आस्क यू इज कि दिलेर जंग तो ठीक है आमिर खान था, बट देन दिलेर जंग का टाइटल, हु गेव हिम द टाइटल ऑफ दिलेर जंग? सो इट वॉज गिवन बाय हु? इट वॉज गिवन बाय तैमूर शाह. सो तैमूर शाह दुरानी गेव हिम द टाइटल ऑफ दिलेर जंग. किसको दिया? आमिर खान वॉज गिवन द टाइटल ऑफ दिलेर जंग बाय तैमूर शाह दुरानी और सिंपल तैमूर शाह ऑल्सो. डन. Let's get on to question number three. Question number three is, which Afghan ruler shifted the capital to Kabul? So, उस दिन मैंने बताया था to Kabul, but from where? From Kandahar. ठीक है. So, which Afghan ruler did that? Taimur Shah Durrani. Did that. So who was Taimur Shah? Taimur Shah was the second of the Afghans to rule in Kashmir. और वो कौन था? Ahmad Shah Abdali का बेटा था. So I told you हम दुरानी क्यों बोलते हैं? दुरानी इसीलिए है क्योंकि दुरानी was the name of the empire. इसलिए तैमूर शाह दुरानी या तैमूर शाह अहमद शाह अब्दाली और अहमद शाह दुरानी. ठीक है. Now question number four. Question number four is, who was the last Afghan governor in Kashmir? Very important. आपको confuse नहीं होना है last और first में, क्योंकि mostly आपको last और first दोनों के दोनों ही ऑप्शन में दिए होते. सो समटाइम इट वी गेट कन्फ्यूज कि फर्स्ट था या लास्ट था. तो याद रखना है द लास्ट अफगान रूलर वॉज हु? द लास्ट अफगान रूलर इन 1819, राइट? 1819 इट वॉज जब्बर खान. सो जब्बर खान वॉज द लास्ट अफगान रूलर. एंड हु वॉज द फर्स्ट? द फर्स्ट वॉज अब्दुल्ला खान
इश्क का सी. इफ यू रिमेंबर, ये आपको मैंने लेक्चर में बताया हुआ है. सो द लास्ट अफगान गवर्नर वॉज जब्बर खान, और इसके बाद कश्मीर वेंट इन टू द हैंड्स ऑफ सिख. नाउ इन विच बैटल डिड अफगान्स लॉस्ट कश्मीर टू सिख. सो इन विच बैटल डिड अफगान्स लॉस्ट कश्मीर टू सिख. सो इट वॉज ऑप्शन नंबर वन, बैटल ऑफ गांदरबल. ऑप्शन नंबर टू, द बैटल ऑफ शोंपियां. ऑप्शन नंबर थ्री, बैटल ऑफ बारामूला. और ऑप्शन नंबर फोर, दैट इज बैटल ऑफ हैदर पोड़ा. सो वॉट इज इट? द आंसर इज द बैटल ऑफ शोंपियां. अब इसको याद रखना है आपको. इसमें क्या पूछ रहे हैं? कश्मीर. सो कश्मीर बिकेम द पार्ट ऑफ लाहौर दरबार इन 1819, इफ यू रिमेंबर. 1819 में कश्मीर बिकेम द पार्ट ऑफ लाहौर दरबार. एंड वेन डिड लाहौर बिकेम द पार्ट ऑफ, लाहौर को कब रंजीत सिंह ने अपने अंडर लाया था? इट वॉज इन 1799. सो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना. अगर लाहौर का पूछेंगे, रंजीत सिंह ने 1799 में लाया था. एंड देन कश्मीर की बात करेंगे तो 1819 में इन द बैटल ऑफ शोंपियां इट वॉज बीन टेकन. उस टाइम पे हु वॉज द लास्ट अफगान, उस टाइम पे कौन अफगान था जो इधर था? इट वॉज अयूब शाह. सो ये भी आपको याद रखना है. इससे भी आपके तीन बन जाते हैं कि बैटल ऑफ शोंपियां 1819, कश्मीर टू सिख. नंबर टू कैन बी लाहौर दरबार कब गया? 1799 में टू रंजीत सिंह. एंड हु वॉज द लास्ट अफगान रूलर जिसके हाथ से ये चला गया था? इट वॉज अयूब शाह. अब ये तो 1819 की बात हो रही है. जब 1799 में लाहौर चला गया था रंजीत सिंह के हाथ, उस टाइम पे अफगान रूलर कौन था? उस टाइम पे इट वॉज जमन शाह. ठीक है, तो ये चीजें आपको याद रखनी है. पूछ सकते हैं कि किस अफगान रूलर के टाइम पे क्या क्या हुआ. ठीक है, सो दिस वॉज योर फिफ्थ एमसीक्यू. नंबर सिक्स एमसीक्यू इज रंजीत सिंह एक्वायर्ड लाहौर फ्रॉम विच अफगान रूलर. जैसे मैंने इधर बता दिया, किस अफगान रूलर पे? इट वॉज जमन शाह. सो जमन शाह के टाइम पे रंजीत सिंह ने एक्वायर कर लिया था लाहौर फ्रॉम अफगान्स. और किस कौन था उस टाइम पे? इट वॉज जमन शाह. किस टाइम की बात हो रही है? लाइक आई टोल्ड यू 1799 की बात हो रही है. नाउ लेट्स गेट ऑन टू क्वेश्चन नंबर 7, दैट इज हु वॉज द फर्स्ट सिख गवर्नर ऑफ कश्मीर. हु वॉज द फर्स्ट सिख गवर्नर ऑफ कश्मीर? ऑप्शन नंबर वन इज ध्यान सिंह डोगरा. ऑप्शन नंबर टू इज दीवान मोती राम. ऑप्शन नंबर थ्री इज लाल सिंह. और ऑप्शन नंबर फोर इज गुलाब सिंह. सो वॉट इज इट? अब इसमें कंफ्यूज नहीं होना है. इट इज नॉट ध्यान सिंह डोगरा, इट इज दीवान मोती राम. सो दीवान मोती राम वॉज द फर्स्ट सिख गवर्नर ऑफ कश्मीर. फाइन, जो लास्ट सिख गवर्नर है वो ऑफकोर्स अभी हमारा सिख एम्पायर बचा है. अभी सिर्फ पार्ट वन हुआ है सिख का, अभी पार्ट टू आना है. तो उसमें यू विल कम टू नो हु वाज द लास्ट सिख गवर्नर ऑफ कश्मीर. सो नॉट टू वरी. ओके, सो क्वेश्चन नंबर 8, राजा टोडरमल वॉज एसोसिएटेड विथ वॉट? ओके, इसमें भी पहली बात, हु वॉज राजा टोडरमल? राजा टोडरमल वॉज द अ नव रतन. सो आई टोल्ड यू Nav means 9 and Ratan means jewels. So these were 9 extraordinary people in the court of who? In the court of Akbar. So in the court of Akbar they were 9 jewels. जिनका काम क्या होता था? वो king को क्या करते थे? Assist करते थे different different मामलों में. और राजा टोडरमल is associated with what? He is associated with finance. सो राजा टोडरमल इज एसोसिएटेड विद फाइनेंस. और उन्होंने कश्मीर में क्या इंट्रोड्यूस किया था? इन्होंने कश्मीर में रेवेन्यू सेटलमेंट इंट्रोड्यूस किया था. ठीक है, सो राजा टोडरमल इंट्रोड्यूस्ड रेवेन्यू सेटलमेंट इन कश्मीर. और लाने का रीजन ये नहीं था कि कुछ नई चीज लाना, इट वॉज जस्ट कि वो चाहते थे कि बाकी जो इनके एक्वायर्ड टेरिटरीज हैं उसके साथ एक यूनिफॉर्मिटी में आने के लिए उन्होंने यहां पर भी रेवेन्यू सेटलमेंट को इंट्रोड्यूस कर दिया. ठीक है, सो नाउ क्वेश्चन नंबर 9, हु बिल्ट सफा कदल? सो वॉट इज कदल? कदल मीन्स ब्रिज.
सो कदल का मतलब होता है ब्रिज. एंड हु बिल्ट सफा कदल? सो सफा कदल वॉज बिल्ट बाय सैफ खान. ठीक है, तो बोलना नहीं है, अमीरा कदल से कंफ्यूज नहीं होना है. अमीरा कदल वॉज आमिर खान, एसोसिएटेड विद अमीरा कदल, और सैफ खान से सफा कदल. सो आप याद कर सकते हैं कि ए से आमिर खान है, सो ए से अमीरा कदल है, एस से सैफ खान है, तो एस से सफा कदल है. लेकिन एक सिमिलर दोनों के बीच में वो ये है कि दोनों के दोनों क्या है, दोनों के दोनों जेलम रिवर के ऊपर ही है. हाँ, इसमें एक और चीज याद रखना, जो आपका अमीरा कदल है ना, इट इज ऑल्सो नोन एज द फर्स्ट ब्रिज. कौन? अमीरा कदल. ठीक है, तो आप ये याद रखना, अमीरा कदल इज ऑल्सो नोन एज द फर्स्ट ब्रिज. एंड सफा कदल वॉज मेड बाय होम? इट वॉज मेड, इट वॉज बिल्ड बाय सैफ खान. किसके टाइम पे? ड्यूरिंग द रेन ऑफ औरंगजेब. ये भी आपको याद रखना है, ड्यूरिंग द रेन ऑफ औरंगजेब. ओके, इफ आई आस्क यू कि ऐसा कौन सा मुगल रूलर था जिसने सबसे ज्यादा गवर्नर्स को अपॉइंट किया था, इफ यू रिमेंबर इट वॉज ऑल्सो औरंगजेब. सो अप्रॉक्सीमेटली कोई 14 गवर्नर्स थे जो औरंगजेब ने अपने अंदर अपॉइंट किए थे. ठीक है, ओके, सो लेट्स गेट ऑन टू योर लास्ट क्वेश्चन, दैट इज हु वॉज द फर्स्ट टू असेंड द थ्रोन ऑफ कश्मीर अंडर चक डायनेस्टी. इफ यू रिमेंबर बिफोर, जब मैं आपको मैंने बताया था स्टार्ट करने से पहले, आई टोल्ड यू कि पहले चक डायनेस्टी थी और चक डायनेस्टी के बाद सब आए. ठीक है, सो चक डायनेस्टी का फाउंडर कौन था, फाउंडर या जिसने सबसे पहले असेंड किया था थ्रोन? इट वॉज नंबर 1 यूसुफ शाह, नंबर 2 नासिरुद्दीन मोहम्मद चक, नंबर 3 कासिम खान, और नंबर 4 हसन चक. हु वॉज इट? सो इट वॉज नासिरुद्दीन मोहम्मद चक. अब नाउ आप सब में से बहुत बोलेंगे इट इज गाजी चक, राइट? बहुत लोग बोलेंगे इट इज गाजी चक. यस, इट इज गाजी चक. वाई? क्योंकि गाजी चक एंड नसरुद्दीन दोनों एक ही के नाम थे. सो जब इन्होंने अपना जब इन्होंने एक्वायर कर लिया, ही वॉज नोन एज गाजी चक, बट इनका ओरिजिनल नाम क्या था? द ओरिजिनल नेम वॉज नसरुद्दीन मोहम्मद चक. ठीक है, सो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है. गाजी चक भी आपको पेपर में पूछ सकते हैं, या अगर डिफिकल्टी लेवल ज्यादा होगा, दे कैन ऑल्सो आस्क यू जो उनका ओरिजिनल नाम था. सो इट इज नासिरुद्दीन मोहम्मद चक. सो दिस वॉज योर 10 MCQs जो हमने पीछे जितना भी किया उसके ऊपर मैंने कुछ 10 इंपॉर्टेंट MCQs डाले हैं. नॉट टू वरी, व्हेन वी आर गोइंग टू फिनिश विद द नेक्स्ट लेक्चर, नेक्स्ट लेक्चर या एक दो लेक्चर्स के बाद मैं फिर से MCQs लाऊंगी और फिर हम उसमें ज़्यादा MCQs को कवर करेंगे. सो आई होप आपको ये 10 MCQs आते थे, आई होप आते थे. एंड जो भी चीज़ें एड ऑन होती थी, आई ऑल्सो एडेड देम ऑन. And also you can follow us on our Facebook and do subscribe to our channel agar aapne abhi tak subscribe nahi kiya hai to. So thank you so much and I'll see you in my next lecture. Bye bye.